हेलो गाइस, आई होप यू आर डूइंग गुड। गाइस, रिसेंटली एक प्रॉब्लम आ गया है ब्रेक के यहाँ पे। ब्रेक लीवर जो है ना, ये अपने आप ही लूज़ हो जाता है और अपने आप ही टाइट हो जाता है। कभी कभी ब्रेक ज़रा सा टच करने पे लग जाता है, कभी कभी पूरा दबाने पर भी नहीं लगता है। पता किया मैकेनिक से तो उसने बताया है कि एक मास्टर सिलेंडर किट होता है, ठीक है, जो लीवर पर लगता है वो चेंज करना पड़ सकता है। तो आप देख रहे होगे कि जो ब्रेक है कभी लग रहा है, कभी दबाने पे बिल्कुल भी नहीं लग रहा है। जब देखिए, आप खुद ही देख रहे, इतनी स्लो स्पीड पर भी ब्रेक नहीं लग रहा है, तो कभी कभी ज़रा सा टच करने पे भी लग जाता है। आप देख लीजिए यहाँ पे। हुआ ये कि मुझे कुछ चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। मैं जब मैकेनिक के पास दोबारा गया तो उसने जो ब्रेक फ्लूइड रहते हैं वो चेंज किया, तो मेरा ब्रेक अपने आप ऑलरेडी अपने आप ठीक हो गया फिर। और गाइस, दूसरी एक प्रॉब्लम आ गई है, वो है इंजन साउंड में। पता नहीं अचानक से बहुत टिक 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 की आवाज़ आने लग गई है बाइक के इंजन से। प्लीज़ ये आवाज़ सुनिए और मुझे प्लीज़ बताइए कि आपको क्या लगता है ये क्या प्रॉब्लम हो सकती है।